मेरे प्यारे मित्रों, आपका अपना यूट्यूब चैनल विजय एजुकेशन फॉर आरएस में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि मित्रों आपको पता है कि RSMSSB LDC के बारे में, क्योंकि अब तक इसका रिज़ल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ है और अपडेट क्या रहेगी, इसके क्या कट ऑफ रह सकती है और टाइपिंग टेस्ट क्या और रिज़ल्ट अपडेट कब तक है, आज हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। ठीक है प्यारे मित्रों, यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें, अन्यथा डिसलाइक कर दें। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हो तो सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जो भी नेवर अपडेट मिशन। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स, मैं बात करता हूँ इसके बारे में। मित्रों, आप सभी को पता होगा कि LDC में 11,255 पदों पर भर्ती हुई थी, बट 2016 की बजाय अब की बार 2018 में सबसे ज़्यादा पद थे। अब की बार कितनी कट ऑफ रहेगी आपको बता दें, जबकि 2016 की कट ऑफ के अनुसार जाने तो बराबर है या इक्वल है। ठीक है मित्रों, आपको बता देते हैं कि पिछली 2016 में 40 पर पास किया गया था। ठीक है, आप देख लीजिए। जैसा कि मित्रों फेज 40 में आपको 40% लाना है, जबकि सेकंड फेज में 36 नंबर लाना है। यदि मैं जर्नल की बात करते हैं तो यहाँ पर तो आपको 52 से 54 मेल के लिए मार्क्स होने चाहिए, प्रतिशत होना चाहिए। ठीक है, ये आपको 200 में से होने चाहिए, अर्थात पेपर अपने दो हुए थे, फर्स्ट और सेकंड। यदि मैं फीमेल की बात करें तो इसमें तो फीमेल के लिए 50 से 52% पे पास होना अनिवार्य है। SC की बात करें, OBC की बात करें तो OBC में आपको चाहिए 46 से लेकर 48 तक, ये मेल में चाहिए OBC में। जबकि फीमेल की बात करें तो 44 से लेकर 46 तक परसेंटेज चाहिए आपको। क्योंकि आप सभी मित्रों को पता भी होगा कि जर्नल और OBC वालों के लिए 40 पर क्लियर है, पासिंग है, जबकि ST और SC के लिए है 35 पर। ठीक है मित्रों, आप सभी को पता होगा। उसके बाद देखें अपन करें तो ST की बात करें। ठीक है, तो ST की बात कर लें तो ये SC है, ये SC और ये ST है। ठीक है, क्योंकि ST की बात करें अपन तो 40 से लेकर 41 मेल की बात करते हैं, और जबकि फीमेल की बात करें अपन तो फीमेल की 39 से 41 रहने की उम्मीद है। और जबकि SC की बात करें तो 42 से लेकर 43 मेल की, जबकि 41% फीमेल की रहने की है। अर्थात यदि आपके पेपर में इतने मार्क्स हैं तो आप सभी के लिए ये अच्छी बात है, क्योंकि आप टाइपिंग के लिए क्लियर हो। आप सभी जानते हो कि एग्ज़ाम ज़्यादा नॉर्मल भी नहीं था, बहुत ही हार्ड भी नहीं था, अच्छा पेपर था, जैसा आपने दिया भी होगा। और इतने मार्क्स लाना, इतनी परसेंटेज बनाना तो बहुत अच्छी बात है कि 40-41 तो पेपर पास करने के बाद ही तो कट ऑफ डिक्लेयर करती है। ठीक है, तो आपके लिए टाइपिंग ज़रूरी है, आपकी टाइपिंग की जाएगी। ठीक है, होएगी आपकी टाइपिंग यदि आप इतने पे पास होते हो। क्योंकि बट आपको पता होगा कि पिछले जब 2016 की बात करते हैं तो 2016 में 37-37.5 पर पास कर दिया गया था, अर्थात 74 गई थी नॉर्मल, अर्थात SC ST PH और हैंडीकैप इनके लिए, इनके 37 पर अर्थात 74 पॉइंट इतनी गई थी। जबकि OBC और जनरल की बात करें तो 81 अर्थात 40 गई थी। ठीक है, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि कितनी आपकी जा रही है, आपको टाइपिंग क्लियर की जाएगी। जैसे कि फ्रेंड्स आपको पता है कि टाइपिंग के लिए आपको टोटल 100 का होता है। ठीक है, यदि 100 में से आप 95 नंबर लाते हो या ना आपके अच्छे अंक हैं, ये नॉर्मलाइजेशन। फ्रेंड्स आपको बता दें कि ये जो क्वालिफाई किया है मिनिमम ऑफ 10 नंबर देख सकते हो आप इससे ज़्यादा भी अच्छे अंक होंगे आपके, पता है।
बट आपको ये भी जान लें कि 95 नंबर आप यदि टाइपिंग अच्छे नंबर लाती है, 100 में से 100 भी ला सकते हैं, ऐसे भी हैं, ठीक है। तो आपके नंबर जुड़ने के बाद जो आपके अच्छे नंबर हैं तो आपकी भी पोस्टिंग में अच्छी खासी अच्छी पोस्टिंग मिल जाती है। जैसा कि आपको पता भी होगा कि LDC अर्थात जो इसमें जो RSS में इसमें 3 पद थे, 3 ऊपर पड़ती हुई है। पहली थी अपनी आप देख सकते हैं जूनियर असिस्टेंट की, सेकंड है RPSC की, और तीसरी है अधीनस्थ की सुपरडेंट की, ठीक है फिर। तो आपको यदि सेक्रेट में भर्ती अच्छे नंबर लाती हो, अर्थात अच्छे पास कर जाते हो, और जबकि और टाइपिंग में अच्छे नंबर आ जाते तो आपको सेक्रेट की क्वालिफाई हो सकती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं आपको यही कहूँगा कि टाइपिंग में आपकी स्पीड बढ़ाएं, और आपको बता देते हैं कि कितनी मिनिमम रह सकती है आपकी मार्क्स, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, ये 2016 की है, आप देख सकते हो उस कट ऑफ के बारे में। ये सेक्रेट की है, आप देख सकते हो सचिवालय की है। जैसे कि मित्रों आपको बता देते हैं ये हमेशा पूरा 300 में से है। 300 में से आप देख सकते हो जर्नल की 223 है, ठीक है मित्रों। ये 300 में से हैं 223 है। जैसे कि मित्रों आप जानते भी होंगे सभी, ये 40 पर पास कर दिए गए थे, अर्थात 80 पे। तो आप इसमें से 80 माइनस करोगे, क्या करोगे, 80 माइनस करोगे, तो उसके बाद आपके जो टाइपिंग और कितने अंक पर कट ऑफ गई है वो क्लियर हो जाती है आपकी, ठीक है मित्रों। अब यदि आपको बता दें कि जो ये 223 गई है, जब पद थे 7,500 पद थे, जबकि 5,500 मिनिमम 5 पदों पर ही भर्ती हुई है, जबकि अब अभी ओनली 1250 पद खाली हैं, रिक्त हैं, आप पता भी होगा। और आपके तो 11,255 हैं जब 40 पे पास हुए थे। आपको मैं बता दूं नॉर्मलाइजेशन बहुत ही कम रहेगा आपकी बार, और अच्छे मतलब 40 पे मिनिमम, अर्थात 80 पर 40 और 80 पास कर दिया जाएगा। अर्थात मैं बता रहा हूँ कि अब की बार जो कट ऑफ रहेगी 80 या 81 या 85 रह सकती है, ठीक है। बहुत 40 पे पास किया जाएगा, जबकि और फीमेल को तो आपको पता है, सॉरी 80 और ST की बात तो पता है कि 35 पे पास कर दिया गया था, अर्थात नॉर्मल 74 या मिनिमम 75 इतना ही किया जाएगा। क्योंकि अब की बार बहुत ही अच्छा और रिज़ल्ट रहने की उम्मीद है। बट क्योंकि अब की बात आप भी जान रहे हो कि रिज़ल्ट में देरी क्यों हो रही है, और एग्ज़ाम के बारे में भी आपको पता होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, और मैं आपको बता दूं कि टाइपिंग पर बहुत ज़्यादा, सबसे ज़्यादा अपनी आंखें गड़ाएं, जिससे कि टाइपिंग पर कुछ सीख पाओ और अच्छी तरह आप इसमें क्लियर हो पाएँ। क्योंकि फ्रेंड्स आपको पता होगा सेक्रेट की भर्ती बहुत ही एक इम्पोर्टेंट अपने नाम से अच्छी जानी जाती है, सचिवालय के नाम से, ठीक है। आपके यदि इतने अच्छे अंक आ जाते हैं तो 40-45 भी, तो आप मतलब क्लियर हो जाओगे। आप टाइपिंग करनी होगी आपको, और टाइपिंग सबसे अच्छी होती है, टाइपिंग करो। क्योंकि टाइपिंग आपको 1 मिनट में 50 वर्ड लिख लोगे तो आपके लिए बहुत अच्छी फ़ायदेमंद है, ठीक है। और यदि फ्रेंड्स इसके बारे में आपको नेक्स्ट जानकारी करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में पूरी आपको डिटेल बताएंगे कि आपको कितनी कट ऑफ रह सकती है 2016 से लेकर 2018 के बारे में, ठीक है। यदि फ्रेंड्स आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, और साथ में यदि हमसे जुड़ना चाहते हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे अच्छी जानकारी आपको विजय फॉर एजुकेशन फॉर RS में कहीं भी नहीं मिल सकती, सॉरी, विजय एजुकेशन फॉर RS चैनल पर कहीं से अच्छी से ज़्यादा चैनल नहीं मिलेगी आपको, ठीक है। जय हिंद, जय भारत फ्रेंड।